हैं। इन नॉइज़ से बचने के लिए हमें कानों को बचाने के लिए एक पीपीस की ज़रूरत होती है, और वो पीपीस हमारे आज इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आपको दिख सकता है, एक इस तरीके का पीपीस आपने देखा होगा किसी जगह पे जहाँ पे ड्रिलिंग वगैरह होती है, हैमरिंग का बहुत काम होता है, या ग्राइंडिंग का जहाँ वर्क होता है, तो वहाँ पे पर्सन ऐसे पीपीस के साथ आपको दिखाई देंगे। इसे हम कहते हैं ईयर मफ जो है। इस ईयर मफ का इस्तेमाल उन जगहों पे करते हैं जहाँ पे साउंड का लेवल 85 डेसिबल से ऊपर है। रिक्वायरमेंट देखा जाता है 85 डेसिबल से ऊपर का साउंड कंटिन्यू आ रहा है फ्रिक्वेंसी में, तो ये ईयर मफ का हम इस्तेमाल करते हैं। ये कंप्लीट आपके कानों को पैक कर